हेलो दोस्तों, क्या आप भी खांसी से बहुत ज्यादा परेशान हैं और खांसी जो है छूटने का नाम ही नहीं ले रही है? तो अब परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि अनु लेके आई है आपके सामने खांसी का एक परमानेंट और मजेदार सा सॉल्यूशन। करना क्या है? करना ये है कि थोड़ी सी फिटकिरी को लेना है और थोड़ा सा चीनी लेना है। दोनों को पीस करके एक समान मात्रा में मिला देना है। मिलाने के बाद सुबह और शाम आधा आधा चम्मच आपको पानी के साथ निगल लेना। आप देखेंगे 3 से 4 दिन में आपकी खांसी जो है, कितनी भी पुरानी खांसी हो, वो धीरे धीरे ठीक होती जाएगी। यकीन नहीं है तो ट्राई करके देखिए और ऐसी ही रोचक जानकारियों के लिए बने रहिए अनु के बातों के साथ। थैंक यू।